दोस्तों कौन सा जानवर है जो इस खतरनाक एलियन के साथ लड़ाई करके जीत पाएगा, चलिए देखते हैं। सबसे पहले आते हैं जिराफ। जिराफ जैसे ही आते हैं तो एलियन एक बार में ही दबोच के मार देते हैं। उसके बाद आते हैं हाथी। हाथी जैसे ही एलियन के सामने आते हैं तो उसे पकड़ के फेंकने लगते हैं और थोड़ी देर बाद अपने जादू से मार देते हैं। फिर आते हैं डायनासोर। डायनासोर भी थोड़ी देर तक लड़ाई करते हैं और अपने मुंह से मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन एलियन की शक्ति ज्यादा होने के कारण उसे भी दबोच के मार देते हैं। अब आते हैं मगरमच्छ। मगरमच्छ भी कुछ देर तक लड़ाई करते हैं और एलियन को मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन एलियन की पावर ज्यादा होने के कारण उसे भी मार देते हैं। आखिर सबसे लास्ट में आते हैं गोरिल्ला। क्या गोरिल्ला इस खतरनाक एलियन को मारते जीत पाएगा या खुद मर जाएगा, चलिए देखते हैं। लेकिन देखने से पहले पापा मेहनत करते हैं कड़कती धूप में अपने बच्चों की रोटी के लिए, तो आज अपने उस मेहनती पापा के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और हो सके तो पापा के लिए ये वाला इमोजी सेंड कर देना। तो दोस्तों आखिर में गोरिल्ला अपने पूरे शक्ति से लड़ाई करते हैं और एलियन को हरा के जीत जाते हैं।